तिहाड़ जेल में बंद दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की याचिका पर आज सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला सुना सकता है। अरविंद केजरीवाल ने अपनी इस याचिका में ईडी द्वारा गिरफ्तारी और रिमांड को चुनौती दी है। इस बीच दिल्ली शराब नीति मामले में ईडी ने चार्जशीट दाखिल कर दिया है। इसमें अरविंद केजरीवाल के साथ साथ आम आदमी पार्टी को भी आरोपी बनाया गया है। इसके बाद नैतिकता का हवाला देते हुए भाजपा ने केजरीवाल से सीएम पद छोड़ने की मांग की है। गुरुवार को भाजपा नेता मनोज तिवारी ने इस बारे में कहा, वही जांच एजेंसी के रिपोर्ट के चार्जशीट में 38 नंबर पे आम आदमी पार्टी, एक राजनीतिक पार्टी, वही आरोपित हुई है। वही चार्जशीट में इस आरोप के साथ आई है कि इस लूट की बेनिफिशियरी ये पार्टी है और उस पार्टी का नाम आम आदमी पार्टी। जब केस चल रहा था, जांच एजेंसियां काम कर रही थी, जगह जगह से साक्ष्य आ रहे थे, गवाह अपनी बात कर रहे थे, तब तो खैर उन्होंने नहीं दिया इस्तीफा। लेकिन आज जब वो स्वयं ईडी की चार्जशीट में दिल्ली के शराब घोटाले में 37 नंबर के आरोपी बन गए हैं, अब दिल्ली इस आशा से देख रही है कि शायद उनकी नैतिकता जागे और वो इस्तीफा दें। आम आदमी पार्टी ने भाजपा पर एजेंसियों का दुरुपयोग करने का आरोप लगाया है। पार्टी का कहना है कि भाजपा एजेंसियों का दुरुपयोग कर आम आदमी पार्टी को खत्म करना चाहती है। आम आदमी पार्टी के नेता संदीप पाठक ने कहा कि ईडी जानबूझकर मामले को लटका रही है। भारतीय जनता पार्टी द्वारा रचित तथाकथित शराब घोटाला में ईडी ने अभी 7 सप्लीमेंट्री चार्जशीट दाखिल किया है। 2 साल के इन्वेस्टिगेशंस के बाद, हजारों जगह पर छापा मारने के बाद, लगातार इस केस पर पूरे देश का अटेंशन रखने के बाद देश को क्या मिला? एक और चार्जशीट। उस चार्जशीट में इन्होंने 2 नई चीज़ें किया है। एक तो अरविंद केजरीवाल जी को उसमें अक्यूज्ड बनाया है और दूसरा आम आदमी पार्टी को अक्यूज्ड बनाया। महंगाई और बेरोजगारी के मुद्दे पर कांग्रेस पार्टी और भाजपा ने एक दूसरे पर आरोप लगाया है। भाजपा ने कांग्रेस पार्टी पर बेरोजगारी को लेकर गलत तथ्य पेश करने का आरोप लगाया। भाजपा प्रवक्ता जफर इस्लाम कहते हैं कि देश में नौकरी के अवसर लगातार बढ़ रहे हैं। पिछले 1 साल में 2023-24 में जो है लगभग 5 करोड़ जॉब क्रिएशन सिर्फ 1 साल में हुआ है। ये आंकड़े आरबीआई के हैं, अभी जो पब्लिश है वो दिखता है। दूसरी तरफ इम्पॉर्टेंट बात है कि पिछले 10 सालों में 2014 से लेकर 2024 तक हमारे 10 साल के कार्यकाल में हमने 12.5 करोड़ जॉब क्रिएट किया है। 12.5 करोड़ जॉब, ये अपने आप में एक रिकॉर्ड है। पूरे दुनिया में सबसे सक्सेसफुल जॉब क्रिएशन करने वाली जो देश है वो भारतवर्ष है। इसकी वजह है कि हमारे यहाँ जो लीडरशिप है, और देश की जनता को बधाई देना चाहता हूं जिन्होंने एक स्टेबल सरकार बार बार दिया। आरबीआई रिपोर्ट का हवाला देते हुए भाजपा ने 1 वर्ष में 5 करोड़ युवाओं को रोजगार मिलने की बात कही है। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने सरकार की नीतियों के कारण रोजगार के अवसर पैदा होने की बात कही। 1981-82 के बाद पहली बार लगभग 2.5 गुना ज्यादा नौकरियां पिछले वर्ष उपलब्ध हुई। इसके पहले 2022-23 में जो बेरोजगारी का आंकड़ा है ये 3.2%, यानी बहुत ही कम बेरोजगारी पर देश का माहौल था। और एक भ्रम फैलाने की जो कोशिश होती है कि लोगों को नौकरी नहीं मिलती, लोगों को काम नहीं मिलता, जिसका आधार शायद सरकारी नौकरी हो सकती है। और मैं मानता हूं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का कार्यकाल ये सबसे सफल कार्यकाल रहा है नए रोजगार के मामले में। इधर कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने बेरोजगारी को बीमारी करार देते हुए कहा है कि अब भाजपा शासित राज्यों में महामारी का रूप ले लिया है।
और अब चर्चा बिम्स्टेक विदेश मंत्रियों की बैठक की, जो नई दिल्ली में चल रही है। इस सम्मेलन में मेजबान भारत के अलावा म्यांमार, बांग्लादेश, थाईलैंड, नेपाल और भूटान के विदेश मंत्री भाग ले रहे हैं। इस 2 दिवसीय बैठक की शुरुआत गुरुवार को हुई। भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने अपने संबोधन में कहा कि भारत पड़ोसी देशों के साथ अच्छे संबंध चाहता है। Our message should be clear that we are all determined to infuse new energies, new resources and a new commitment into cooperation among Bay of Bengal nations. Our discussions in the first part will revolve around connectivity, institutional building, cooperation in trade and business, collaboration in health and space, digital public infrastructure, capacity building and societal exchanges, as well as weighing on the merits of new mechanisms. और अंत में चर्चा मौसम की। मानसून के सक्रिय होने के बाद गर्मी से छुटकारा मिल चुका है, लेकिन बारिश ने कई जगहों पर परेशानी पैदा कर दी है। मुंबई समेत महाराष्ट्र और तटीय कर्नाटक में आज भारी बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार उत्तर पूर्वी भारत में भारी बारिश के आसार हैं। देश के कई जगहों में बारिश और बाढ़ के चलते जनजीवन प्रभावित हुआ है। भारत से आज की रिपोर्ट में बस इतना ही। मैं विश्व रत्न SBS रेडियो की हिंदी सेवा के लिए